नहमदुलिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कीमा सिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ूअ हम तरतीब दे रहे हैं वो स्पेशली खराटों के बारे में, क्योंकि खराटे एक ऐसी कैफ़ियत है कि जो इंसान के सोने के बाद इंसान के सामने आते हैं, और फिर ऐसी कैफ़ियत में चूँकि कार्बन की कैफ़ियत बढ़ चुकी होती है और ऑक्सीजन लेवल कम होता है, क्योंकि लेटने के बाद जिस इंसान के खून में एसिड लेवल ज़्यादा मौजूद है और खून का दबाव इंसान के मस्कुलर सिस्टम पर रहता है, तो फिर इससे फिर क्या होता है कि इंसान लेटने के बाद चूँकि चलने की सूरत में इंसान के सामने हरारत पैदा होनी शुरू हो जाती है। चलने की सूरत में चूँकि इंजन काम करता है और हीट पकड़ना शुरू हो जाता है, तो खून का दबाव आहिस्ता आहिस्ता रिलीज़ होता है, बेहतर हो जाता है। लेकिन जब इंसान सो जाता है तो खून का दबाव इंसान के मस्कुलर सिस्टम पे इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि बेसिक प्रेशर तो उसी जगह पे ही मौजूद है। और जब प्रेशर वहाँ पे मौजूद है तो फिर आप समझ सकते हैं इस बात से कि इसके नताइज क्या निकलेंगे कि इंसान को मुंह खोल के सांस लेना पड़ेगा, क्योंकि नाक के ज़रिए सांस की आमदोरफ्त, क्योंकि कार्बन लेवल बढ़ चुका होता है और ऑक्सीजन लेवल कम होता है। ऑक्सीजन लेवल कम होने की वजह से इंसान को फिर मुंह खोल के सांस लेना पड़ता है ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए। और ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं। अगर ये चीज़ मुसलसल चलती रहे, मुसलसल इंसान के साथ अटैच रहे, तो फिर ये हार्ट अटैक का भी सबब बनती है, लिवर की ख़राबी का भी सबब बनती है। और इसके अलावा जो ऑर्गन डिस्टर्ब होते हैं, मस्कुलर सिस्टम तो डायरेक्ट डिस्टर्ब हो जाता है और नर्वस सिस्टम को ब्लड की सर्कुलेशन मिलना कम हो जाती है। और ये चीज़ एक चीज़ का नहीं, बहुत सारी चीज़ों का पेश खैमा साबित होती है। जिन लोगों को खराटों की कैफियत का सामना करना पड़ता है, आप ज़रा जायज़ा ले लीजिए। गैसेस के इशू, कॉन्स्टिपेशन, ये तमाम चीज़ें, खुश्की का अंसर जिस्म में मौजूद रहेगा, हाजमे का निज़ाम डिस्टर्ब होगा, पेट बढ़ जाएगा या पूरी बॉडी ही इंक्रीज़ हो जाएगी, फूल जाएगी। वो देखने में इंसान मोटा नज़र आ रहा होता है, लेकिन हकीकत में वो कार्बन होता है, हवा होती है, और उसका हक़ाइक़ के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। अगर आप समझते हैं कि वो अच्छी सेहत है, तो ऐसा मुमकिन नहीं। अगर अच्छी सेहत है तो फिर खराटे नहीं आने चाहिए। खराटे आने की जो बेसिक वजह बताई, कार्बन का बढ़ जाना, और कार्बन के बढ़ने की जो वजह है वो हमारी डाइट बनती है, जिसमें हम मुसलसल ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करते रहते हैं कि जैसे चावल, आलू, गोभी, बैंगन, अरवी, चने की दाल, माश की दाल, मटर, टमाटर और दही और चाय, कोल्ड ड्रिंक, फ़ास्ट फूड, माल्टा, सेब वगैरह, ये तमाम चीज़ें इसमें किरदार अदा करती हैं। अगर ये किसी इंसान के जिस्म में ये कैफियत मौजूद है तो यकीनन एसिडिटी का अंसर बढ़ा हुआ है। उसको चाहिए कि वो इन तमाम चीज़ों का इस्तेमाल तर्क कर दे, या तर्क नहीं करता तो बहुत कम कर दे, कभी कभार के हद तक ले आए, और जो चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए। और भैया इसमें एक चीज़ और मैं बताता चलूँ आपको कि अक्सर दोस्त अब सोचते हैं कि सिर्फ खुराक पे अमल करने से वो सिस्टम को ठीक कर लेंगे। ऐसा मुमकिन नहीं होता, क्योंकि जब हम डाइट पे अमल करते हैं तो हम किसी हद तक कंफर्टेबल जोन में आते हैं, लेकिन हम रिलैक्स नहीं होते, या हमारी ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आता। चेंज ना आने की जो वजह बनती है वो हमारे मस्कुलर सिस्टम का दबाव मुसलसल रहना और एपिथेलियल सिस्टम का काम ना करना। और एपिथेलियल सिस्टम के लिए काम करवाने के लिए आपको कहवाजात, मुसलसल गर्म पानी में शहद, अद्वियात का इस्तेमाल, फिर बकरा, देसी मुर्गी, इसका शोरबा, खरबूजा, गर्मा, अंजीर, ये तमाम चीज़ें वहाँ पे चाहिए होती हैं। अक्सर लोग सोचते होंगे कि हमारी तमाम काफ़ी सारी जो वीडियोज़ हैं उनका जो तसलसल है वो मस्कुलर सिस्टम का दबाव ही बनता है। यकीनन उसका दबाव बनता है, लेकिन उस दबाव को रिलीज़ करना ही हमें कामयाबी होगी। और एक और चीज़ ध्यान में रखिएगा कि ज़्यादातर जो हम लोग तज़किरा करते हैं वो सिम्टम्स का होते हैं, लेकिन आम इंसान के लिए ये समझने की चीज़ है और बताने के लिए है। सब पे अलग अलग वीडियो बनाई, हालांकि ऐसा भी हो सकता था सब पे एक तरह की वीडियो बना के फारिग कर दिया जाता, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं। इस तरह लोगों को समझने में आसानी नहीं होगी, इसलिए हम तमाम चीज़ों को अलग अलग किया, तमाम चीज़ों के मिजाज को अलग अलग किया, ताकि लोगों को समझने में आसानी हो। और यकीनन खराटों का ट्रीटमेंट भी हो सकता है, सिर्फ खराटे नहीं, क्योंकि खराटे तो कार्बन का नतीजा है, खून के गाढ़ा होने का नतीजा है और एपिथेलियल सिस्टम के कमज़ोर होने का नतीजा है। जैसे ही एपिथेलियल सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा, मस्कुलर सिस्टम का दबाव कम होगा, खुद ब खुद सारी चीज़ें ठीक होती चली जाएंगी। मिलते हैं इंशाल्लाह मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।